ગુજરાત ની ભાજપ સરકાર પર પ્રહાર કરતા આમ આદમી પાર્ટી ના અરવિંદ કેજરીવાલે જણાવ્યું છે કે સરકાર ખેલાડીઓ પર લાઠી ચાર્જ કરી રહી છે તેમણે જલમાં ધકેલી રહી છે અને ખતરનાક કલમ 307 હેઠળ ગુના દાખલ કરી રહી છે આજ મે આજ મે ઓર ગુજરાત કે મુખ્યમંત્રી સરદાર કુમરભાઈ મારુ સાહેબ ગુજરાત આયા છે ગુજરાત મે જિસ તરહ સે પિછલે kuch માહીનો સે किसानों के ऊपर अत्याचार हो रहा है लाठी चार्ज किया जा रहा है आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं झूठे केस किए जा रहे हैं, छोटे छोटे गरीब किसानों को पकड़ पकड़ के जेल में डाला जा रहा है 307 जैसी खतरनाक धाराएं किसानों के ऊपर लगाई जा रही हैं। ये सरदार पटेल की धरती है और सरदार पटेल ने अपने जीवन में न जाने कितनी बार किसानों के लिए सत्याग्रह किया था आज हम किसानों के साथ उस आंदोलन में शामिल होने के लिए जा रहे हैं उनके आंदोलन में उनका साथ देने के लिए जा रहे हैं उनको कहने के लिए जा रहे हैं कि हम आपके साथ खड़े हैं अंतिम सांस तक उन लोगों के साथ खड़े हैं।, हैं और अब बीजेपी के उल्टी गिनती शुरू हो गई है आज से सैंतीस साल पहले कांग्रेस ने भी ये किया था कांग्रेस ने भी किसानों के ऊपर अत्याचार किया था तब से लेके आज तक किस कांग्रेस वापस नहीं आई है अब बीजेपी की उल्टी गिनती शुरू हो गई है और जिस तरह से बीजेपी किसानों पर अत्याचार कर रही है गुजरात के सारे किसान एकजुट होकर बीजेपी को टाटा बाय बाय बोलेंगे